गले में खराश हो रही है, सूखी खांसी ने परेशान कर रखा है, बस 3 घरेलू नुस्खे और राहत अगले दिन तक। नुस्खा नंबर 1, हल्दी वाला गुनगुना पानी। दिन में 2 बार पिएं, इन्फ्लेमेशन सीधा शांत। नुस्खा नंबर 2, तुलसी अदरक का काढ़ा। सूखी खांसी में सबसे तेज असर, गला खुलकर सांस लेता है। नुस्खा नंबर 3, भाप। रोज 5 मिनट, बलगम ढीला, गले की जलन गायब। बस इतना करो और गले की खराश को कहो अलविदा। ऐसे और हेल्थ टिप्स चाहिए हों तो फॉलो जरूर कर लेना।